गूगल बताओ उत्तर प्रदेश के समाचार। उत्तर प्रदेश में अब कुत्ते भी अपनी दुम सीधी करके चलने लगे हैं और दारू लिए भी दारू पीकर अपनी बीवी को मारना छोड़ उनके चरण धोकर पीने लगे हैं गुंडे बदमाश। अब बदमाशी छोड़कर हारमोनियम और तबला बजाकर जागरण पार्टी खोल लिए हैं कुछ बड़े गुंडे, बड़ी ऑर्केस्ट्रा पार्टी भी खोल लिए हैं। माफिया और गैंगस्टर अब संगीत बनाने लगे हैं और हरामी तो गूगल का बिना मतलब का टाइम वेस्ट करता रहता है। अदो और तू बाराबंकी का रहने वाला है तो गुजरात में ही रहे, नहीं तो वहाँ बाबा बुलडोजर तुम्हारे ऊपर बुलडोजर चला देंगे, कभी गाँव जाना भी मत।